ये किसने खोला फ्रिज? किसने निकाली पानी की बोतल? बहुत बढ़िया, अब तो मम्मी इसका भरता बनाएंगी, मजा आएगा। बेटा पानी पीना था तो पिंकी को बोल देते। चलो कोई बात नहीं बेटा, एंजॉय करो, नानी का घर है ना, हमारे यहाँ तो पैसे पेड़ पर रुकते हैं। थैंक यू मामी। ये नहीं अच्छा लग रहा, क्या खा? अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे, इस बार तो मम्मी इसे स्वेटर की तरह उधेड़ के बुन देंगी। कोई बात नहीं बेटा, तुम दोनों मिलकर खेलो, जाओ, मैं हूं ना नौकरानी, मैं कर दूंगी साफ, जाओ। है, हृदय परिवर्तन कब हुआ? थैंक यू मामी। क्या तोड़फोड़ मचा रखी है? मेरा फेवरेट डिनर सेट। इस बार तो पक्का इस रेहटल सी के रैप्टे ही रैप्टे बजेंगे, रैप्टे ही रैप्टे बजेंगे। कोई बात नहीं बेटा, एंजॉय। थैंक यू मामी।